गाइज, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। दोस्तों अभी आया हमको एक बुकिंग, आज है संडे। तो चलो अभी कितना बजे है, लगभग 11 बजने को आ गए हैं। 11 बजे हमको एक बुकिंग आया है, वाकड़ का है। तो कोई टेंशन नहीं, अभी जाते हैं जल्दी से पिकअप लोकेशन पे पिकअप करते हैं और उधर से हम निकल जाते हैं वाकड़ के लिए। देखते हैं मटेरियल क्या है क्या नहीं। और दोस्तों आज एक अच्छी बात क्या है, आज नवनाथ भाई भी इधर जेवा पैडल के उधर है, तो नवनाथ भाई को साथ में लेके जाएंगे, उनकी गाड़ी लेके जाएंगे आज, सीएनजी गाड़ी। तो चलो आज मजा आने वाला है। अरे टेम्पो वाले ये मटेरियल है, इतना मटेरियल लेके जाने का। चलो तो दोस्तों अभी एक जगह पे रुके थे, अभी मस्त भी ठंडा नीरा लिया, नीरा, क्योंकि हम भी मीठा हमने बंद किया है, शुगर बंद किया है, इसके वजह से नीरा लिया। और वो अच्छा भी हेल्दी भी रहता है, क्योंकि आप नीरा लेते हो ना तो पेट के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही अच्छा रहता है, उसमें शुगर वगैरह नहीं रहता है। बहुत अच्छा मजा आ गया। तो चलो दोस्तों जल्दी से पहुंच जाते हैं ड्रॉप लोकेशन पे। शोरूम वाले लय त्रास देते, तो लय त्यांचं लय कुठं नाही, एक दिवस अख्खा दिवस जातो सर्व्हिसिंगला। सर्व्हिसिंग आणि ते नाही त्याचं त्यांना अपॉइंटमेंट घ्या, मग त्याला ही। तो दोस्तों अभी अपना गाड़ी का सर्विसिंग चालू है। और दोस्तों गाड़ी में देखो ये अपना EBI भी डालना पड़ता है, 10 लीटर डालना पड़ता है। वो भी मैं आपको दिखाता हूँ क्या सिस्टम है क्या नहीं, EBI का कैसे डालते हो। और ये ऑयल फिल्टर, अभी ऑयल डालना चालू है, ऑयल डालेंगे। मागच्या डिझेलचा पाईप तुटला होता, केलं त्याला। तो दोस्तों ये बैक का सिस्टम है ना, इधर देखो ये उसका मीटर है। अभी देखो ये आ गया हमारा नो स्टार्ट एंड 2000 किलोमीटर। तो इसका मतलब अपना लेवल कम हो गया है, तो हमको में दिखा रहा है 2000 किलोमीटर पे नो स्टार्ट। मतलब अभी हमको लेवल डालना है, कितना डालना है, 10 लीटर डालना पड़ता है। मैंने 5-5 लीटर के 2 कैन लेके आए, वो अभी हम डालेंगे। तो उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कैसा वो मीटर से वो निकल जाता है। तो दोस्तों अपना जीतू का लेफ्ट साइड के उधर वो EBI का डालने का नोजल होता है, इधर उसका वो टंकी है अंदर, आप देख सकते हो। और ये इधर से हम वो डालेंगे ये भी। तो चलो दोस्तों इसमें हम अभी फुल कर देते हैं, और 10 लीटर डालना पड़ता है। ध्यान में रखो दोस्तों, कभी भी वो मीटर चालू हो जाएगा ना, तो चालू होने के बाद आप वो डाल सकते हो। उसमें जो आपको किलोमीटर दिखाता है ना, वो किलोमीटर के अंदर ही डालना पड़ता है आपको। ये भी है, अभी जैसे कि हमारे मीटर में दिखा रहा है, अभी हमारे मीटर में दिखा रहा है 2000 किलोमीटर। मतलब अभी 2000 किलोमीटर गाड़ी चल सकता है, मगर दोस्तों 2000 किलोमीटर तक राह नहीं देखने का, जितना हो सके उतना जल्दी डाल के ये करने का। जब हम EBI डालेंगे ना, तो वो सेंसर बराबर उसमें दिखाएगा कि अपना हो गया लेवल, तब वो जो मीटर में जो दिखाते हैं ना किलोमीटर का जो लोगो है वो दिखाना बंद हो जाएगा। तो दोस्तों अपना जीतो का सर्विसिंग हो चुका है। और दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि EBI सिस्टम अभी क्या है, जो जीतो प्लस में, महिंद्रा जीतो में आता है अभी, वो एक्चुअली उसको कंपनी ने अलग सा EBI दिया है, जो लिक्विड रहता है, जो अपना जो साइलेंसर रहता है
उसमें जो कार्बन जमा होता है वो उसको अंदर ही जला के उसका ये कर देता है। तो वो एक्चुअली उसके लिए वो लिक्विड दिया है उन्होंने। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये एक्चुअली हर 5000 किलोमीटर में 10,000 किलोमीटर में डालना पड़ता है। अगर आप 5000 किलोमीटर में डालते हो तो 10 लीटर आपको डालना पड़ता है। अगर भी आपने 10,000 किलोमीटर में डालना है तो आपको 20 लीटर आपको डालना पड़ता है एबीआई। वो क्या 5 लीटर में भी आता है, 10 लीटर में भी आता है और 20 लीटर में भी आता है। तो दोस्तों ये एक्चुअली उन्होंने कैबिन में एक मीटर दिया है। अगर जब वो लिक्विड कम हो जाता है, उसको क्वांटिटी कम हो जाता है, तो वो सेंसर उसको है, वो सेंसर आपको अलर्ट करता है कि आपका लिक्विड कम हो चुका है। और आपको वो मीटर में दिखाएगा कि इतना किलोमीटर चलेगा, 2000 किलोमीटर आप गाड़ी चलेगा, 2500 किलोमीटर चलेगा, उससे पहले आपको वो लिक्विड डालना है। तो दोस्तों जब भी आपने मीटर में जब ऐसा कुछ मैंने जैसे आपको दिखाया वैसा अगर आपके मीटर में आता है तो कोई घबराने की कोई चीज नहीं है। वो आप आराम से आप किसी भी ऑयल के दुकान में नहीं तो स्पेयर पार्ट की दुकान में आप जाओगे और आपको आसानी से मिल जाएगा। और एक इम्पोर्टेंट चीज दोस्तों, महिंद्रा जीतो में लिक्विड मैक्स का ही डालना पड़ता है, महिंद्रा कंपनी का ही डालना पड़ता है एबीआई। वो दूसरा कौन सा अलग सा कंपनी का आपको नहीं चलेगा, टाटा का नहीं चलेगा, अदरवाइज दूसरा कौन सा है वो नहीं चलेगा। आपको मैक्स का, महिंद्रा का पर्टिकुलर वही डालना पड़ता है। अदरवाइज वो आपको आपके गाड़ी को मैच नहीं होगा और सेम प्रॉब्लम आपको गाड़ी में दिखाई देगा और सेंसर में वो दिखाते रहेगा कि आपका मतलब मैच नहीं हुआ, आपको 2000 किलोमीटर में फिर से डालना आपको है। तो बाद में आपको क्या हो जाएगा, अगर आपने अलग से डाल दिया तो आपको पूरा वो टंकी का लिक्विड पूरा आपको खाली करके टंकी साफ करके फिर से आपको वही महिंद्रा कंपनी के डालना पड़ेगा। वो आपको बहुत ही हेडेक हो जाएगा। इससे अच्छा है कि आपको जब भी मीटर में सेंसर में दिखाई देगा कि अलर्ट दिखाएगा, उस टाइम पे आप डाल दीजिएगा, आपका टेंशन कोई नहीं है। और एक चीज इंपॉर्टेंट चीज दोस्तों, लिक्विड डालने के बाद कभी कभी क्या हो जाता है कि अपना गाड़ी जीतो अपना लोकल में चलता है, इसके वजह से क्या होता है कभी कभी सेंसर लग जाता है, वो फिर से लोगो आ जाता है, आपको कभी कभी दिखाई देगा। मगर उस टाइम पे भी दोस्तों घबराने की जरूरत नहीं है, वो मेजर प्रॉब्लम नहीं है, आपको शोरूम जाने की जरूरत नहीं है दोस्तों। आपको क्या करना है कि आप एक रास्ता पकड़ो और वो रास्ते पे कम से कम 4 किलोमीटर, 5 किलोमीटर, 6 किलोमीटर अपनी गाड़ी 50-60 की स्पीड से आप कंटिन्यू चला दो। वो आपको फिर से सेंसर जो दिखाई देगा वो मीटर में वो चला जाएगा। मैं दोस्तों मैं कभी आपको मेरे गाड़ी में जब चालू हो जाएगा वो प्रॉब्लम मैं उस टाइम पे आपको दिखा दूंगा कि वो क्या कैसे दिखाता है और उसके लिए क्या करना चाहिए। उसके लिए आपको शोरूम को जाने की जरूरत नहीं है। अगर आप शोरूम जाएंगे तो आपका पूरा एक दिन चला जाएगा उसमें और मतलब और हेडेक का ही काम हो। तो इसके वजह से आप ये मतलब सिंपल सी चीज है, आप करेंगे तो हो जाएगा। तो ये दोस्तों एबीआई का सिस्टम यही है, ठीक है। तो कभी भी ध्यान में रखो कि एबीआई सिस्टम महिंद्रा जीतो में कैसा यूज होता है, किस किलोमीटर में डालना पड़ता है, सेंसर कैसा दिखाता है और कितना डालना पड़ता है, वो सब चीजें मैंने आपको वीडियो में भी दिखाई है और मैंने बताया भी है। तो चलो दोस्तों इसी के साथ आज का ब्लॉग हम यहाँ पे एंड करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। आई होप कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करेगा, सब्सक्राइब करेगा और बेल बटन ऑल पे सेट करके रख दीजिएगा ताकि आने वाले सभी वीडियो आप तक पहले पहुंच जाए। तो चलो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।